أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب الرجل راع في أهله الأدب المفرد کا جو درس ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں آج ہم اس کتاب کا 108واں باب یا 108واں عنوان سننے جا رہے ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو عنوان باندھا ہے جو باب متعین کیا ہے وہ ہے باب اس مسئلے کے بیان میں کہ آدمی اپنے گھر والوں کا نگران ہے آداب میں ایک بڑا مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایک دوسرے کے حقوق بتاتا ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہر ایک آدمی کو یہ بتلاتے ہیں کہ تم پر کس کی کیا ذمہ داری ہے کیا حق آتا ہے اور تمہیں وہ حق کیسے ادا کرنا چاہیے وہ حق ادا کرنے کا طریقہ اور سلیقہ تمہارے اندر کیسا ہونا چاہیے آج جو باب ہم پڑھ رہے ہیں اس میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو باب بتایا ہے وہ یہ کہ آدمی اپنے گھر والوں کا نگران ہوتا ہے یعنی اس کی ذمہ داری ہے یہ اس کے گھر والے اس کی ذمہ داری ہیں کس اعتبار سے ذمہ داری ہیں کئی اعتبار سے ایک تو سب سے پہلے ان کی روزی روٹی کا آدمی ذمہ دار ہے کہ ان کو کھلانا پلانا ان کے کپڑے لتے کا ذمہ دار ہے کہ ان کے پہننے کا ان کے لباس کا انتظام کرے ان کے رہن سہن کا ذمہ دار ہے کہ ان کے لیے مناسب قیامگاہ گھر فراہم کرے ایسے ہی آدمی اپنے گھر والوں کی جان و مال ان کی عزت و آبرو کی حفاظت کا ذمہ دار ہے آدمی کی ذمہ داری ہے کہ اس کے گھر والے ان کی جان ان کا مال ان کی عزت و آبرو کی حفاظت کرنا یہ آدمی کی ذمہ داری ہے اور ان سب سے بڑھ کر گھر والوں کے دین کی حفاظت کرنا گھر والوں کے دین کا خیال رکھنا یہ بھی جو ہے آدمی کی ذمہ داری ہے تو ایک آدمی کو اپنی ذمہ داری سمجھنی چاہیے کہ میرے گھر والے صرف میرے جذبات کی تسکین کے لیے نہیں ہیں کہ بیوی کی حیثیت سے ایک جذبے کی تسکین ہو اولاد کی حیثیت سے ایک جذبے کی تسکین ہو بھائی بہن کے اعتبار سے ایک جذبے کی تسکین ہو والدین کے اعتبار سے جذبے کی تسکین ہو یہ کافی نہیں یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ جتنے آپ کے گھر والے ہیں اور گھر والوں سے مراد بیوی اور بچے ہیں اصل میں اور اگر ان کے ساتھ کوئی جڑ جاتے ہیں جیسے بھائی جو آپ کی کفالت میں آ جائیں یا آپ کے تابع جو بھی ہو جائیں جن کے آپ ذمہ دار سرپرست بنا دیے جائیں حتیٰ کہ کوئی یتیم بچہ جس سے کوئی خونی رشتہ نہیں آپ کے تابع آپ کے گھر کا فرد بن جاتا ہے تو پھر آپ ذمہ دار ہیں اس کے اور اس کی ذمہ داری کا خیال رکھنا کس کس اعتبار سے جیسے میں نے ابھی گنایا کہ ہر اعتبار سے اس کے ضرورتوں کا اس کی دنیاوی ضرورتوں کا اس کی دینی ضرورتوں کا خیال رکھنا آدمی کا ذمہ ہے اور اس ذمہ داری کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے پاس پوچھ ہوگی حساب ہوگا تو ایک آدمی کو اپنے بارے میں جو جواب دہی کرنی ہے اپنے اعمال کے بارے میں کرنا ہے کہ میں کتنا نیک ہوں کتنا برا ہوں اور وہی ایک جواب دہی اپنی ذمہ داری کے بارے میں بھی کرنی ہے کہ میں جن لوگوں کا ذمہ دار تھا میں نے ان کے ضرورتوں کا کتنا خیال رکھا میں نے کتنا ان کی ذمہ داری کو اٹھایا کس قدر نبھایا ان کے کپڑے لتے ان کے کھانے پینے ان کے رہن سہن کے لیے میں نے کیا انتظام کیا ان کی جان ان کا مال ان کی عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے میں نے کیا کیا اور ان سب سے بڑھ کر ان کے دین کے لیے میں نے کیا کیا جو میرے اپنے گھر والے میری ماتحتی میری نگرانی میں ہیں
उनके दीन को, उनको दीन सिखाना भी, दीन पे अमल करना करवाना भी, और उनको गुमराह होने से बचने बचाने के लिए मैंने क्या किया, ये सब चीजों की जवाबदही आदमी को करनी पड़ेगी। तो इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यही मसला बयान किया है। इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दो हदीसें रिवायत की हैं। सबसे पहली हदीस हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है और सही सनद के साथ ये हदीस भी आई है। फरमाते हैं कि قال النبي صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के नबी صلى الله عليه وسلم ने फरमाया, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम में से हर आदमी जिम्मेदार है और उससे उसकी अपनी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाने वाला है, यानी रोजे कियामत तुमसे सवाल होगा और जवाबदही तुम्हें करनी पड़ेगी। सब जिम्मेदार है, कोई बड़ी जिम्मेदारी पर है मामूर है, कोई छोटी। अब उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत की कौन कौन किस किस चीज का जिम्मेदार है। आपने फरमाया फल अमीन राइन व हुवा मसूल, अगर आप में से किसी के पास कोई अमानत रखी जाए, तो जिस आदमी के पास अमानत रखी जाए, और इस्लामी शरीयत के मुताबिक किसी का माल आपके पास हो तो वही सिर्फ अमानत नहीं है, कोई भी चीज जो किसी और की हो आपकी तहवील में आपकी जिम्मेदारी में दी गई है कि आप उसकी हिफाजत करें, तो आप अमीन हैं, आपके पास वो अमानत है। हत्ता कि एक आदमी की बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया कि एक आदमी आपसे कोई बात बोले और दाएं बाएं देखे, कोई सुन तो नहीं रहा है, आपको समझ जाना चाहिए कि उसकी वो बात आपके पास अमानत है। बहुत सारे लोग आपके पास अपना राज बताते हैं, उनको कोई जरूरत पेश आती है, चाहे अपनी जरूरत बताने के लिए या अपना गम हल्का करने के लिए या किसी काम में मदद हासिल करने के लिए, किसी भी काम के लिए अपने कुछ मसाइल कुछ मजबूरियां रखते हैं जो वो नहीं चाहते कि किसी और को पता चले। तो आपको यह समझना चाहिए कि यह चीज आपके पास अमानत है। फल अमीन राइन व हुवा मसूल, आपसे हर अमानत के बारे में पूछा जाएगा। आपको कोई जिम्मेदारी दी जा रही है, कोई भी जिम्मेदारी, इमाम साहब हैं जिम्मेदार हैं, मुअज्जिन हैं उनकी जिम्मेदारी है, अमानत है, इमामत इमाम के पास अमानत है, कौम की अमानत है जो इमाम को दी गई, मुअज्जिन को अजान और मस्जिद के उमूर अमानत के तौर पे दिए गए, मस्जिद के मुतवल्ली और जिम्मेदार को मस्जिद की निगरानी और देखभाल अमानत के तौर पर दी गई है। ऐसे ही किसी भी जिम्मेदारी पर, कोई बैतुल माल का जिम्मेदार है, कोई किसी जमात जमीयत का जिम्मेदार है, कोई जिसके पास भी कोई चीज रखी गई है लोगों की कि जिसकी हिफाजत पर आप मामूर हैं, तो फिर आपको मालूम होना चाहिए इसके बारे में खसूसी तौर पर आपसे सवाल किया जाएगा। तो जिम्मेदार आदमी किसी भी चीज की अमानत अगर किसी के पास है, अमानतदार किसी को बनाया गया है, अमीन बनाया गया है, तो फिर उस आदमी को उसकी जवाबदही करनी पड़ेगी। आगे फरमाया والرجل راع على اهله وهو مسؤول, आदमी अपने घर वालों पर जिम्मेदार बनाया गया है और उससे उसके बारे में पूछा जाएगा, जैसे मैंने अभी आपके सामने तफसील बयान की। والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة, और औरत अपने शौहर के घर की जिम्मेदार है, निगरान है, उसकी जिम्मेदार है और उससे उसके बारे में पूछा जाएगा। ये बाब आइंदा आएगा, वहां इसकी मजीद तफसील करते हैं। अला वकुल्लुकुम राइन, अल्लाह के नबी ने कुछ मिसालें गिनाई और उसके बाद कहा सुनो, कुल्लुकुम राइन, तुम में से हर आदमी किसी ना किसी चीज का जिम्मेदार बनाया गया। ये जो तफसील आई है इसकी रोशनी में आप देखेंगे तो आज हम मातहत हैं, कल हम कोई और हमारे मातहत आएगा किसी ना किसी हैसियत में, कम से कम बाप बनकर, कम से कम बड़े भाई बनकर, कम से कम खानदान में आपसे जो छोटे आपके मुतालिक हैं, सगे नहीं हो तो चचाजात फूफीजात खालाजात मामूजात जो भी आपके, आप जो है अगर बड़े हैं तो जिम्मेदारी यकीनन सगे भाई जैसी नहीं होगी, लेकिन बहरहाल आपके रिश्ते नाते होने के नाहिए से आपकी भी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी बनती। तो जितनी जिम्मेदारी शरीयत की रोशनी में आप पर आती है, आपको समझना चाहिए कुल्लुकुम राइन, आप में से हर एक आदमी जिम्मेदार है। वह कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, और तुम में से हर आदमी अपनी जिम्मेदारी के बारे में जवाबदेह है, उससे पूछा जाने वाला है। तो इस बाब में पहली हदीस इमाम बुखारी ने यह रिवायत की जिसमें यह बताया कि आदमी को अल्लाह ने निगरान बनाया है, जो भी आपके मातहत हैं सबकी जिम्मेदारी आप पर है, आपको उसकी जवाबदही करनी है।
اس باب کی دوسری جو حدیث ہے حضرت مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث ہے، یہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہوئی روایت ہے، کہتے ہیں کہ اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن شببۃ متقاربون، کہتے ہیں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، حضرت مالک ابن حویرث مدینہ کے رہنے والوں میں سے نہیں تھے، مدینہ سے باہر رہتے تھے، دوسرے قبیلے کے آدمی تھے، اور مدینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دین سیکھنے کے لیے آئے تھے، کہتے ہیں کہ ہم آئے جبکہ ہم سب جو ہے نوجوان تھے اور ہم عمر نوجوان تھے، یعنی میں اور ہمارے کچھ ساتھی جو ہم عمر نوجوان تھے، ہم سب مل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، فَأَقَمْنَا عِنْدَهُ عِشْرِينَ لَيْلَةً، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 20 دن تک ہم رکے رہے، 20 دن تک رہے اور دین سیکھتے رہے، فَظَنَّ أَنَّ اشْتَهَيْنَا أَهْلِينَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 20 دن گزر جانے کے بعد اندازہ لگا کہ شاید ہم اپنے گھر والوں کے پاس جانے کے شوقین ہو رہے ہیں، یعنی ہمارے اندر اب گھر والوں کی جدائی کو برداشت کرنے کی طاقت کم ہو رہی، ہمارا شوق یہ اللہ کے نبی کو محسوس ہو گیا، فَسَأَلَنَا عَمَّنْ تَرَكْنَا فِي أَهْلِنَا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے پوچھا کہ آپ کے گھر میں کون کون ہے، یعنی ہم نے اپنے پیچھے گھر میں کس کو چھوڑا ہے، کون کون ہیں، تمہاری بیوی ہے، بچے ہیں، والدین کون ہیں، اللہ کے نبی نے یہ پوچھا، فَأَخْبَرْنَاهُ، حضرت مالک ابن حویرث کہتے ہیں کہ ہم نے بتایا ہمارے پیچھے گھر میں کون کون ہیں، وَكَانَ رَفِيقًا رَحِيمًا، حضرت مالک ابن حویرث کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی بڑے نرم تھے، نرم طبیعت کے تھے، نرم گفتار تھے، نرم مزاج کے تھے، رحیمًا بڑا ترس کھانے والے تھے، رحم و کرم کرنے والے تھے، یعنی وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کیفیت ہم پہ گزر رہی تھی، گھر والوں سے دوری کا اثر ہم پہ تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چل گیا، آپ اتنے رحم کرنے والے، اتنے نرم تھے کہ آپ کو پتا چل گیا، تو آپ نے فرمایا فَقَالَ اِرْجِعُوا إِلَىٰ أَهْلِيكُمْ فَعَلِّمُوهُمْ وَمُرُوهُمْ، اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے اب تم لوگ اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ جاؤ، واپس چلے جاؤ، فَعَلِّمُوهُمْ وَمُرُوهُمْ، اور واپس لوٹنے کے بعد ان کو سکھاؤ جو کچھ تم نے سیکھا ہے، اور جن جن باتوں کا حکم میں نے تمہیں یہاں دیا ہے تم جا کر ان کو انہی باتوں کا حکم دو، یہی مسئلہ ہے اصل میں کہ آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے، تو حضرت مالک ابن حویرث کی اس حدیث کو یہاں لاکر امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اب واپس لوٹ کر جانے کے بعد جو کچھ یہاں سیکھا ہے تم اپنے گھر والوں کو سکھاؤ، تم اپنے گھر والوں کو بھی ان ساری باتوں کی تعلیم دو، یہی سے ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم میں سے جو حضرات دین سیکھتے ہیں، جمعہ میں آپ حاضر ہوتے ہیں، ایسا ہے کہ آپ کے گھر والے شریک نہیں ہو سکے، بہتر ہے آپ مختصر سی بات اپنی گھر والی کو سنا دیں، بتا دیں اپنی بیوی کو کہ آج خطبہ جمعہ میں یہ بات ہوئی ہے، مختصر بتا دیں لیکن بتائیں، آج آپ نے کیا نیا سیکھا وہ اپنے گھر والوں کو آپ سکھا دیں، یہ آپ کی ذمہ داری، آپ گھر جاتے ہیں آپ کے گھر میں آپ کی بیٹیاں یا آپ کے لڑکے نہیں آ سکیں کسی وجہ سے، تو آپ ان کو سکھائیں واپس لوٹنے کے بعد، اس لیے کہ آپ پر ان کی دین کی بھی ذمہ داری آتی ہے کہ آپ ان کو دین سکھانے کے بھی ذمہ دار ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مالک ابن حویرث اور ان کے ساتھیوں سے کہا گھر واپس لوٹ جاؤ، جو سیکھا ہے وہ ان کو سکھاؤ، تو یہ جو ہے پتہ چلتا ہے کہ آدمی کو اپنے گھر والوں کی جہاں دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے کی فکر ہوتی ہے ان کی دینی ضرورتوں کو بھی پورا کرنے کی فکر کرنی چاہیے، وَصَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي، اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا کہ ساتھ میں اس کا بھی خیال رکھو مجھے یہاں نماز پڑھتے ہوئے جیسے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے ویسے ہی تم نماز پڑھا کرو، اب یہاں میرے ساتھ رہ کر 20 دن دیکھا ہے نا، واپس لوٹنے کے بعد ہو بہو ایسے ہی تم نماز پڑھو، فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ وَلْيَأُمَّكُمْ أَكْبَرُكُمْ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب نماز میں اس بات کا خیال رکھو جب نماز کا وقت ہو جائے، چاہے تم واپس لوٹتے ہوئے سفر میں یا لوٹنے کے بعد اپنے قبیلے اپنے ٹھکانے پر اپنے گھر میں، تو ہونا یہ چاہیے کہ تمہارے قبیلے میں، تمہارے ٹھکانے میں، تمہاری جماعت میں ایک آدمی تم میں سے کوئی بھی اذان دے اور نماز تم میں سے جو بڑا ہے وہ تمہاری امامت کرے، اسے مسئلہ معلوم ہوا کہ اذان دینے کے لیے
सबसे ज्यादा फजीलत वाला, सबसे ज्यादा इल्म वाला होना जरूरी नहीं। अल्लाह के नबी ने कहा फल युअज्जिन लकुम अहदुकुम, अजान देने वाला तुम में से कोई भी एक दे दे, लेकिन इमामत के लिए अल्लाह के नबी ने कहा अकबरुकुम, जो तुम में सबसे बड़ा हो। इसकी तफसील दूसरी हदीसों में आई है कि इसमें सबसे पहले इल्म में जो सबसे बड़ा है, कुरान का सबसे ज्यादा जानकार। अगर कुरान जानने में कई लोग बराबर हैं तो कुरान के साथ कुरान के साथ हदीस रसूल का सबसे ज्यादा इल्म रखने वाला वो इमामत का सबसे ज्यादा हकदार है। अगर ये दोनों उसमें बराबर हैं, अल्लाह के नबी ने दीगर सिफात बयान की जो हिजरत में सबसे पहले हो, हिजरत पहले करके आए हो उनको, और अल्लाह के नबी ने एक मेयार ये भी बताया कि अगर सब चीजों में बराबर हैं तो फिर उम्र में जो सबसे ज्यादा बड़ा है उसको आगे बढ़ाओ। तो वही बात यहां अल्लाह के नबी ने कही कि अब तुम लोग सब चूंकि सीखने में मेरे साथ सीख कर जा रहे हो, सब एक साथ सीखे हो, बराबर बराबर सीख कर गए हो, अब तुम्हारे लिए साबिता यह है तुम में जो सबसे ज्यादा बड़ा है वो जाकर इमामत करे। तो ये मसला अल्लाह के नबी ने बताया। तो मालूम ये हुआ कि इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह मसला बताया कि आदमी अपने घर बार का जिम्मेदार है और उससे उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाने वाला है, किन किन चीजों का जिम्मेदार है, इसकी तफसील आपके सामने मैंने रखी है। قال الامام البخاري رحمه الله باب المرأه راعيه 109 बाब है, 109 उनवान है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा है, बाब इस मसले के बयान में कि औरत भी जिम्मेदार है, अलमरअतु राइया, औरत भी जिम्मेदार है। मैंने बताया आपको कि आदमी जिम्मेदार है, अपनी बीवी का जिम्मेदार है, अपने बच्चों का जिम्मेदार है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह यहां दो बातें एक साथ हमारे सामने रख रहे हैं, या इस बाब से दो बातें हमें समझ में आ रही हैं। पहली बात तो यह मालूम हो रही है कि औरत भी कुछ चीजों की जिम्मेदार बनाई गई है, जैसे मर्द कुछ चीजों का जिम्मेदार बनाया गया है। अब औरत की जिम्मेदारी क्या है उसकी वजाहत होगी, लेकिन यहां यह बताया जा रहा है कि मर्द जिस तरह जिम्मेदार है वैसे औरत भी जिम्मेदार है। जैसे अल्लाह के नबी ने कहा तुम में से हर आदमी जिम्मेदार है, तो हर मर्द जिम्मेदार है, हर औरत जिम्मेदार है, तो औरत भी जिम्मेदार है। एक मसला ये मालूम हुआ, और वहीं एक मसला यह भी मालूम हुआ कि शरीयत में एक ऐसा नज्म है कि मैं किसी की जिम्मेदारी में हूं, यकीनन मेरा कोई जिम्मेदार है, लेकिन साथ में मैं भी किसी का जिम्मेदार हूं। तो एक एतबार से मैं किसी की जिम्मेदारी में हूं, लेकिन दूसरे एतबार से मैं किसी का जिम्मेदार हूं। एक आदमी किसी की जिम्मेदारी भी हो सकता है और उसी वक्त वो दूसरे का जिम्मेदार भी हो सकता है। ये जो है बड़ा अहम मसला है हमारे समाज में, जो खुद जिम्मेदार हो जाता है वो अपने आप को किसी के जिम्मेदारी में नहीं समझता, और जो किसी की जिम्मेदारी में होता है वो कहता है मैं खुद किसी के भरोसे हूं, मैं किसको देखूं। नहीं, ऐसा नहीं है। ये सिस्टम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन में हमें यह दिया है कि आदमी बसा औकात ऐसा होता है वो किसी का मातहत होता है, उसकी मातहती में कई लोग होते हैं। और ये चीज आज के दौर में समझना ज्यादा आसान है। कंपनियों का जो सिस्टम है आप जानते हैं ना, एमडी से शुरू होता है, मैनेजिंग डायरेक्टर से शुरू करते हैं, उसके नीचे जो है कई लोग मातहत होते हैं, फिर उसके नीचे यहां तक के कई दर्जों में जाकर जिम्मेदार होते हैं। तो आप अगर देखेंगे उसके ऊपर वाला उसका जिम्मेदार है, लेकिन उससे नीचे दर्जे वाला, उससे नीचे ग्रेड में रहने वाला वो उसकी जिम्मेदारी में आता है। तो इस्लामी शरीयत हमको ये बताती है कि आदमी को ये समझना चाहिए कि मैं कहीं जिम्मेदार हूं, किसी का मैं जिम्मेदार हूं तो साथ में मैं किसी की जिम्मेदारी में भी हो सकता हूं, या मैं किसी की जिम्मेदारी में हूं तो दूसरे भी मेरी जिम्मेदारी में हो सकते हैं। ये दोनों चीजें एक साथ हो सकती हैं, जैसे अल्लाह के नबी ने यहां कहा कि औरत के बारे में पिछली हदीस में कहा कि वो मर्द की जिम्मेदारी में है, लेकिन यहां बता रहे हैं कि औरत भी जिम्मेदार है। अच्छा, औरत किस चीज की जिम्मेदार है? अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ने एक हदीस नकल की है, और वही हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा वाली जो हदीस गुजरी उसी को दूसरे अल्फाज के साथ रिवायत किया। कहते हैं अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कुल्लुकुम राइन, तुम में से हर आदमी जिम्मेदार है, वह कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, और तुम में से हर एक से उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाने वाला है। अल इमाम राइन, इमाम यानी मुसलमानों का जो इमाम है, यहां इमाम से मुराद मस्जिद का इमाम नहीं है, अल इमाम से मुराद इमामुल मुस्लिमीन है,
امام المسلمین ہے، یعنی جو مسلمانوں کا امیر المؤمنین، خلیفۃ المسلمین، مسلمانوں کا حکمران، جو مسلمانوں کا ذمہ دار ہوتا ہے، وہ ذمہ دار ہے، وہ مسئول عن رعیتہ، اس سے اس کی رعایا کے بارے میں، اس کے اپنی عوام کے بارے میں پوچھا جانے والا ہے کہ ان کے جان، مال، عزت، آبرو، ان کے دین اور ان کے دیگر جو بھی حقوق تھے جو تمہاری ذمہ داری میں آتے تھے، ان کی حفاظت کے لیے اور ان کی آسانیوں کے لیے تو نے کیا کیا، اس سے پوچھا جائے گا۔ اور اگر یہاں امام کو عام معنی میں لے کر امام مسجد بھی لیں تو یقیناً امام مسجد اپنی امامت کے سلسلے میں ذمہ دار ہے، اور اس سے پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی ذمہ داری کو کیسے نبھایا ہے۔ آگے فرمایا والرجل راع فی اہلی، آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے، والمرأة راعية فی بیت زوجها، عورت اپنے شوہر کے گھر میں ذمہ دار ہے۔ کس چیز کی ذمہ دار ہے عورت؟ دوسری احادیث میں اس کی صراحت آئی کہ گھر میں رہتے ہوئے جو بچے اس کے ماتحتی میں، بچے باپ کے ہیں، ماں کے ہیں، تو اصل تو باپ کے ہیں، ماں باپ کے ساتھ ماں کے ہیں، باپ جب گھر میں موجود نہیں ہے، ماں گھر میں رہتی ہے، تو سب سے پہلے آدمی کے بچوں کی ذمہ دار ماں ہے۔ ماں جو ہے بچوں کی تربیت کی ذمہ دار ہے، اور نہ صرف تربیت کی، باپ کمانے کے لیے گئے، باپ کام کے لیے گئے، باپ نوکری کے لیے گئے، باپ کہیں نکلا ہے، حتیٰ کہ جب جہاد ہوتا تھا لوگ مہینوں جہاد میں نکل جاتے۔ گھر میں رہنے والی خاتون گھر میں ان بچوں کی کھانے پینے، رہن سہن، ان کی تعلیم، ان کی تربیت کی ذمہ دار ہے، اور اس کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا کہ اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں تو نے اپنے بچوں کی دیکھ ریکھ، ان کی پرورش، ان کی تعلیم، ان کی تربیت پر کیسی محنت تو نے کی، عورت سے پوچھا جائے گا۔ اور عورت ذمہ دار ہے کہ شوہر کی غیر موجودگی میں جو اس کا اپنا گھر، اس کے گھر کے ساز و سامان ہیں، گھر کی جو چیزیں ہیں، ان کی حفاظت کی وہ ذمہ دار ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ شوہر چلا گیا تو گھر بھی میری ذمہ داری نہیں، کوئی بھی آئے کوئی بھی سامان لے کر، نہیں، اس کی غیر موجودگی میں اس کے گھر کے معاملات کی وہ ذمہ دار ہے۔ یہ عورت کی ذمہ داری ہے، گھر کے معاملات کی ذمہ دار، حتیٰ کہ اہل علم نے اس بات تک کی صراحت فرمائی کہ اگر شوہر کو یہ ناپسند ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں آپ کا اپنا کوئی قریبی رشتہ دار بھی نہ آئے، تو شوہر کی غیر موجودگی میں اس رشتہ دار کو نہیں آنا چاہیے۔ اگر شوہر ہے اور شوہر کو یہ ناپسند ہے کہ بھائی میری غیر موجودگی میں تمہارے اپنے رشتہ داروں میں سے فلاں نہ آئے، جو محرم نہیں ہے اس کی بات، غیر محرم کو تو آنا ہی نہیں چاہیے عورت کے پاس، شوہر کی غیر موجودگی میں غیر محرم کو آنا نہیں چاہیے، میں اس کی وضاحت کروں گا آئندہ، لیکن محرم بھی اگر آتا ہے، لیکن اہل علم نے کہا کہ اگر شوہر کسی وجہ سے کسی کے آنے کو ناپسند کرتا ہے تو عورت کی ذمہ داری ہے، عورت کی، کہ وہ اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں ایسے کسی شخص کو گھر میں داخل ہونے نہ دے جس کے آنا شوہر کو ناپسند ہے۔ ہمارے سماج میں اسے نہیں سمجھا جاتا، اسے ذمہ داری نہیں سمجھا جاتا، یہ ہوتا ہے کہ پتا ہے شوہر کو فلاں آدمی پسند نہیں ہے تو جب تک وہ ہے نہیں، جیسے ہی وہ گیا وہ آتا بھی ہے جاتا بھی ہے۔ میں بات کر رہا ہوں محرم رشتہ داروں کی، جن سے ملنا جائز ہے، بات کرنا جائز ہے، آمنے سامنا ہونا جائز ہے ان کی، لیکن شوہر کے پیٹ پیچھے یہ سب کچھ ہوتا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ شوہر اگر اجازت نہیں دیتا ہے تو پھر یہ اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ آئیں اس کی غیر موجودگی میں۔ اور اس سے آگے بڑھ کر عورت ذمہ دار ہے شوہر کی غیر موجودگی میں کہ اس کے گھر میں کوئی غیر محرم نہ آنے پائے، اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرے، اپنی عزت و ناموس کی تحفظ کرے، کسی غیر محرم کو شوہر کی غیر موجودگی میں اپنے گھر میں آنے نہ دے۔ اور شوہر غیر محرم شوہر کی موجودگی میں بھی اگر آتا ہے تو ظاہر بات ہے وہ پردے کے ساتھ، شوہر ظاہر بات ہے سامنے رہے گا، پھر بھی عورت کو اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کرنی چاہیے، لیکن غیر موجودگی میں تو غیر محرم کو گھر میں آنا نہیں چاہیے، یہ عورت کی ذمہ داری ہے۔ یہ عورت کی ذمہ داری ہے کہ عورت خیال رکھے کہ شوہر کی غیر موجودگی میں کوئی غیر محرم گھر کے اندر آنے نہ پائے۔ اور غیر محرم کا مطلب کون ہے؟ کوئی اجنبی آدمی ہونا ضروری نہیں، رشتہ دار ہوگا آپ کا۔ اسلامی شریعت نے یہاں تک کہا وہ غیر محرم جو رشتہ دار نہیں، اس کے مقابلے میں وہ غیر محرم جو رشتہ دار ہے اس کا آنا زیادہ بڑا خطرہ ہے۔ اب اس میں ایک میں چیز آپ کو بتاتا ہوں، ہمارے سماج اور معاشرے میں اسلامی شریعت کے جو احکام ہیں ان کی حکمتوں کو اور نزاکتوں کو سمجھنے میں لوگ غلطی کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر جو ہے خالہ زاد بھائی ہے، بھائی بہن خالہ زاد غیر محرم ہیں،
चचा जात भाई बहन है, गैर महरम है, आपके अपने रिश्तेदारों में से दोस्ती खानदानी कहते हैं फैमिली फ्रेंड है, मतलब हमारा और उनका घराने में बहुत दोस्ती का माहौल है, लेकिन अगर बालिग लड़का और बालिग लड़की है तो गैर महरम है। हत्ता कि आप ये भी याद रखें, हमारे समाज में गैर शादीशुदा लड़के और लड़की के सिलसिले में थोड़ी बहुत तवज्जो हो सकती, शादी हो जाने के बाद लोग समझते हैं कि अब कोई मसला नहीं, कोई गैर महरम नहीं, नहीं ऐसा नहीं, वो गैर महरम आपकी शादी के बाद भी गैर महरम है। ये जो मसला है इस मसले की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है कि गैर महरम आपके घर में आने ना पाए, किसी की गैर मौजूदगी में रहना ना पाए। लोग समझते नहीं है, आपके बारे में भी शुबा नहीं, घर की किसी खातून के बारे में भी शुबा नहीं, आप भी नेक हैं, शरीफ आदमी हैं, वो खातून भी नेक और शरीफ है, लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा आप दो शरीफों के दरमियान जब दोनों रहते हैं एक तीसरा शरीर होता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया मा खला रजुलुन बिमरा इल्ला काना थालिसुहुमा शैतान, एक मर्द और औरत जब दोनों तन्हा होते हैं, तन्हा का मतलब कोई और ना रहे, तो ऐसी तन्हाई में तीसरा शैतान होता है। तो आपकी नीयत में कोई खोट नहीं, आप वाकई रिश्ता निभाने के लिए आए हैं, खैरखाही के लिए आए हैं, हालचाल पूछने के लिए आए हैं, और उनकी नीयत में भी खोट नहीं, वो भी नेक हैं, शरीफ हैं, इज्जतदार हैं, लेकिन शैतान तीसरा होता है, ये अल्लाह के नबी ने कहा है। तो ये आपके अखलाक पर किरदार पर सवाल नहीं है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत है जो कि अल्लाह की दी हुई है, और जिस अल्लाह ने मुझको और आपको बनाया है, जिसने हमें शरीफ बनाया है, उसका यह कहना है कि तुम्हारी शराफत को एक शरीर से खतरा रहता है, तो होना क्या चाहिए, इसमें एहतियात होनी चाहिए। तो कहा वल मरअतु राइयतुन फी बैती ज़ौजिहा, औरत अपने शौहर के घर में जिम्मेदार है, और सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि शौहर की गैर हाजिरी में, गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत नामूस की हिफाजत करे, ये औरत की जिम्मेदारी है, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है औरत की। तो यही बाब से मुतालिक मसला है, कहा वल मरअतु राइयतुन फी बैती ज़ौजिहा, औरत अपने शौहर के घर में जिम्मेदार है। वल्खादिमु फी माली सय्यदिही, अल्लाह के नबी ने साथ में यह भी कहा कि खादिम नौकर अपने सरदार या अपने मालिक के माल का जिम्मेदार होता है। आप जानते हैं दुकानदारी में यह चीज ज्यादा समझ में आती है, और किसी भी कारोबार में, कंपनी में समझ में आती है। ये बात याद रखें, आप किसी के पास नौकरी कर रहे हैं तो आपकी जो तनख्वाह है, जो मुराआत है, जो जिम्मेदार जो तय हुआ है वह आपका है, उसके अलावा जो कुछ है वो मालिक का है, और मालिक के उस माल की हिफाजत के आप जिम्मेदार हैं। आपको मालूम है बड़ी बड़ी कंपनियों में होता क्या है, मैनेजर जो होता है ना, वो मैनेजर परचेसिंग का जिम्मेदार, खरीदारी का जिम्मेदार होता है, वो क्या करता है खरीदारी में कमीशन अपना रख लेता है। नहीं, ये चोरी है, आप अपने मालिक के माल में खयानत कर रहे हैं। आपको मिसाल के तौर पर कोटेशन तीन लोग देते हैं, लेकिन आदमी क्या करता है, जो मुझे कमीशन देगा उसको एक रुपया भी कमीशन हराम का है इस्लामी शरीयत की नजर में, इसलिए कि आपको इस माल को कम से कम, अच्छे से अच्छा माल और कम से कम दाम में खरीदने की जिम्मेदारी पर आप रखे गए, और जिम्मेदारी के बदले में आपको तनख्वाह दी जा रही, आपने ले लिया अपना हक, अब उसके बाद किसी कमीशन की कोई गुंजाइश आपके पास बाकी नहीं रह जाती। अब आप कमीशन लेते हैं, वो कहते हैं खुशी से देता है, तब भी जायज नहीं है। कमीशन दे क्यों रहा है, इसलिए कि आप उसको कारोबार दे सकें, आप उसको कारोबार दे सकें। इस्लामी शरीयत की नजर में जिस नौकरी पर रहकर आप उजरत और तनख्वाह ले रहे हैं, उस पर इजाफी कमीशन का कोई तसव्वुर नहीं रह जाता। और ऐसे ही आपको अगर जिम्मेदार दुकान में आपको रखा गया है, तो आपको समझना चाहिए कोई आया तो आपको मालूम है मालिक इजाजत देता, हत्ता कि किसी गरीब को देना है, सदका करना है, तो इस्लामी शरीयत कहती है कि अगर मालिक की तरफ से इजाजत है कि आप 100 रुपया, 10 रुपया, 5 रुपया, तो उर्फ के एतबार से या मालिक की जबानी वजाहत की वजह से जितने तसर्रुफ की इजाजत है, जितना आप उसमें अपनी मर्जी चलाने की इजाजत रखते हैं, उतने तक ही आपको इजाजत है, उससे ऊपर 1 रुपये का भी तसर्रुफ करते हैं, अल्लाह के पास आपको जवाबदही करनी, और आप जिम्मेदार हैं इसके कि अल्लाह ताला के पास आपको जवाबदही करनी है। तो अक्सर बेशतर होता यह है कि मालिक को पता नहीं चलता तो लोग समझते हैं कि सब सही है, और बसा औकात लोग से ये समझते हैं कि मालिक को पता चले तो भी मैं बता सकता हूं क्या है। नहीं, आपको ये क्लियर समझना चाहिए, आप जिस जिम्मेदारी पे रखे गए वो जिम्मेदारी में आपके लिमिट्स हैं, आपकी हुदूद मुतय्यन है, उनसे आगे जाकर आप अपना डिसीजन नहीं ले सकते,
और अगर आपने डिसीजन लिया जिसके नतीजे में आपके मालिक का माल एक रुपया भी किसी और की तरफ गया, आप अल्लाह के पास उसके बारे में जवाबदेह होंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल खादिमु फी माली सय्यदिही, नौकर अपने मालिक के माल का जिम्मेदार है और उसको उसके बारे में पूछा जाने वाला है। समितु हाउला यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर कहते हैं ये तमाम बातें एक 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 करके जो बातें गिनाई ये सारी बातें मैंने अल्लाह के नबी से सुनी, यकीन से कह रहा हूं। और उसके साथ साथ वह अहसिबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉल, कहते हैं मुझे इसका भी ख्याल आता है कि शायद इसके साथ अल्लाह के नबी ने यह भी मजीद कहा, वर्रजुलु फी माली अबी, कि आदमी अपने बाप के माल का भी जिम्मेदार है। एक बड़ा नाजुक मसला है, मैं आपको समझा देता हूं। पहले देखिए, एक बात है कि आपका मेरा माल मेरे बाप का माल है, बाप जब तक मेरे और आपके माल में से उठाकर खर्च करना चाहे वो खर्च कर सकता है, जब तक वो इसराफ ना करे, बेजा इधर उधर जाये ना करे। हमारे माल पर हमारे बाप का इख्तियार है। कब तक? जब तक वो माल को जाये ना करे और माल को इधर उधर बेकार ना करे, बेजा इसराफ ना करे। बाप अगर अपनी जरूरत के लिए उठा के खर्च करता है, कर सकता है। और बेटा उसके अपोजिट में हमारे पास क्या है कि बाप के माल में से बेटा ले सकता है क्या? हां, बेटा ले सकता है अगर बाप की इजाजत है, उतना ले सकता है जितने की इजाजत है। लेकिन बाप की अगर इजाजत ना हो या बाप ने एक हद रखी है, हद से आगे लेकर बेटा खर्च करना चाहे, कहा तू भी जिम्मेदार है, यह भी तेरे पास अमानत है, बाप का ही माल है, लेकिन बाप के माल में भी तुम्हारा इख्तियार लिमिटेड है, जितने की इजाजत दे और इजाजत दे, और अगर इजाजत ना दे तो बाप के माल में तसरुफ करने का बेटे को इख्तियार इस्लामी शरीयत ने नहीं दिया। यहां आकर हदीस खत्म होती है। एक छोटी सी बात जिमनन में बता देता हूं। देखें, आप ये बात याद रखें कि हदीस रसूल जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये अल्लाह ताला ने इसके सिलसिले में बड़ी हिफाजत की है, और ये हिफाजत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सिखाई, सहाबा ने ताबीन को, ताबीन ने तबे ताबीन को। इसी की बुनियाद पर हदीस के सही और ज़ईफ का जो तकसीम आप सुनते हैं, ये हदीस सही है, ये हदीस ज़ईफ है, ये साबित है, नहीं साबित है, ये अल्लाह के नबी के सिखाई हुई तालीमात की रोशनी में। आप देखें हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर क्या कह रहे हैं, सुना रहे हैं बातें, कह रहे गिनाए कई बातें, चार से पांच बातें गिनाई और कहा यह सब मैंने सुनी है, कन्फर्म बता रहा हूं कि यह सुनाओ, लेकिन और एक बात मुझे ख्याल होता है कि यह भी अल्लाह के नबी ने कहा था। यानी आप देखें कि सहाबा कितनी एहतियात करते थे, उनको अगर यकीन नहीं कि वाकई अल्लाह के नबी से यह सुना हूं तो अल्लाह के नबी की तरफ मंसूब नहीं करते थे, कंफर्म होते कि हां मैंने सुना है तभी अल्लाह के नबी की तरफ मंसूब करते। क्या जाता उसी के साथ कह देते कि वर्रजुलु फी माली अभी ही साथ में कह देते, बात खत्म हो जाती। लेकिन कहा ऐसा नहीं, समय तो हा उला यानी नबी, ये जो जुमले ये अल्लाह के नबी से मैंने सुने हैं, वह अहसिबु अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये भी मजीद ख्याल आता है कि शायद इसके साथ अल्लाह के नबी ने ये भी कहा है। और आपको मैं बताऊं, सिर्फ हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ही का मसला नहीं, हदीसों में हम पढ़ते पढ़ाते हुए अक्सर ऐसी मिसालों पर से गुजरते हैं जहां रावी क्या करता है, पूरी दयानतदारी से यह बताता है कि यह लफ्ज मैंने डायरेक्ट अल्लाह के नबी से नहीं सुना, या यह लफ्ज डायरेक्ट मैंने फलां से नहीं सुना। हजरत जाबिर की एक रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे बाद 12 खलीफा होंगे। हजरत जाबिर कहते हैं यह हदीस मैंने अल्लाह के नबी से डायरेक्ट सुनी, उसके बाद अल्लाह के नबी ने एक लफ्ज कहा मैंने सीधे नहीं सुना, मैंने अपने साथी को पूछा तो कहा अल्लाह के नबी ने यह कहा कुल्लुहुम मिन कुरैश, ये 12 के 12 कुरैश में से होंगे। अब सहाबी की एहतियात देखें आप, वो चाहते तो सीधे कह देते कि अल्लाह के नबी ने कहा कि 12 खलीफा होंगे पूरे कुरैश में से होंगे, खामोश रह जाते। लेकिन जो चीज बराह रास्त सुनी वो बराह रास्त नकल की, और जिसको अल्लाह के नबी के बजाय मजलिस के दूसरे लोगों के जरिए वया जो सुना है, बिलवास्ता जिसे सुना है, उसे बिलवास्ता ही बयान करते हैं। मैं इसलिए ये चीज आपके सामने ला रहा हूं कि हदीसों के पढ़ने के दौरान इस किस्म की मिसालें बताती हैं कि आज जो लोग हदीसों के बारे में शुभात पैदा करते हैं, अपनी मनचाही बातें, कहीं से भी कोई एक दो बात उचक लिए बयान करने लगते हैं, आप उनके पीछे ना पड़े, ये देखें, पता चलता है कि दीन की हिफाजत के लिए उलमा ने, सहाबा ने कितनी मेहनत की और कितनी बारीकी का ख्याल रखा कि जिस चीज को अल्लाह के नबी से सुना है डायरेक्ट कहा सुना है, और जिसके बारे में शक और शुबा हुआ वहां क्या कह दिया, सराहत से कह दिया कि ये डायरेक्ट नहीं सुने,
बिलवास्ता तौर पे हमने सुना हुआ है। तो ये मजीद एक इजाफी मसला है जो हमें इस हदीस से समझ में आता है कि सहाबा ताबईन तबे ताबईन अहादीस रसूल को कितनी एहतियात से रिवायत करते थे, और आज तक हमारे पास ये हदीसें पहुंची हैं, पूरी एहतियात के साथ पहुंची हैं, और इसी की बुनियाद पर सही या ज़ईफ का फैसला हम करते हैं कि अल्लाह के नबी से ये साबित है कि अल्लाह के नबी ने कहा है किया है, और ये साबित नहीं है कि अल्लाह के नबी ने कहा है या किया है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को, इन बातों को समझकर अपनी जिंदगी में अमल पैरा होने के तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।